بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الحمد لله کہ ہم ایک دفعہ پھر اللہ کی حمد و ثنا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح کے لیے یہاں پر اکٹھے ہوئے ہیں. ربیع الاول کا مہینہ ہے اور ہم آپ سب اس بات سے واقف ہیں کہ ربیع الاول جو ہے وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش مبارک اسی ماہ کے اندر ہوئی اور ایک خیال کے مطابق وصال مبارک اسی ماہ ہوا. گو کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح کے لیے اور آپ کے خصائص بیان کرنے کے لیے اور آپ کی زندگی کے مختلف پہلوؤں پہ بات کرنے کے لیے کسی ہمیں مہینے یا دن یا وقت کی ضرورت نہیں ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم جتنا زیادہ وقت اس کے لیے اس میں گزار سکیں اتنا ہی بہتر ہے. اپنے نبی کے بارے میں جانیں صلی اللہ علیہ وسلم, نبی کی تعلیمات جو دی ہیں ان کے بارے میں, آپ کی اطاعت کے کیا طریقے ہیں, آپ کی اتباع کے کیا طریقے, ان سب باتوں پہ توجہ کریں, وقت صرف کریں, سمجھیں اور اس کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کریں. آپ کی ذات مبارکہ کے حوالے سے چند باتیں اور پھر آج کی محفل, ہم نے کہا تھا کہ بڑی خاص محفل ہے, وہ خاص کیوں ہے پھر اس حوالے سے گفتگو کریں گے انشاءاللہ. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پسند ناپسند, حلیہ مبارک, بال کیسے تھے, اس کے علاوہ کیا کھاتے تھے, کس طرح کھاتے تھے, کیا پہنتے تھے, کس طرح پہنتے تھے, اس پہ بے تحاشا محدثین نے اور بے تحاشا ائمہ نے کتابوں کی کتابیں درج کی. اس میں خوبصورت بات جو یہ ہے خاص طور پہ جس کو آج موضوع ہم بنانا چاہ رہے ہیں وہ ہیں آپ کے بال مبارک. احادیث مبارکہ سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آپ نے بال بڑے بھی رکھے اور آپ نے بال چھوٹے بھی رکھے. بڑے رکھے تو اس پہ احادیث جو موجود ہیں اور امہات المؤمنین اور کئی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین ان سے بھی روایات موجود ہیں, ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب لمبے رکھے تو وہ الفاظ جو ایک روایت میں میری نظر سے گزرے وہ یہ ہیں کہ کانوں کی لو سے تھوڑا سا زیادہ اور کاندھوں سے یا منڈوں سے تھوڑا سا کم, اتنے بھی رکھے. اور پھر ظاہر ہے جب حج پہ تشریف لے گئے تھے سارے بال جو ہے وہ منڈوائے بھی. جو خوبصورت بات ہے وہ یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی بال کٹواتے تھے تو صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین جن جن کو موقع ملتا تھا وہ ان بالوں کو نیچے گرنے نہیں دیتے تھے, وہ جمع کر دیتے تھے. ہمارے اکثر کبھی کوئی کہتا ہے کہ فلاں جگہ منہ مبارک ہے, منہ مبارک چھوٹا بال مبارک آپ کا, یا زلف مبارک ہے, زلف مبارک سے, زلف سے ہم مطلب لیتے ہیں کہ شاید کوئی ایک لٹ ہوگی لمبی سی, اگر ان کے جو پورے بال ہیں ان میں سے ایک بال بھی ہو لمبے بال میں سے تو اس کو ہم زلف ہی کہتے ہیں, ایک بال بھی, ضروری نہیں ہے کہ پوری لٹ ہو. تو منہ مبارک کہیں کہتے ہیں کسی کے پاس ہے, کسی کے پاس کہتے ہیں کہ یہ زلف مبارک ہے. اکثر لوگ جو ہیں پھر اس طرح کے سوال کرتے ہیں بھی اتنے سارے بال کہاں سے آ گئے, اتنی ساری زلفیں کہاں سے آ گئیں. تو آپ یہ دیکھیے کہ قرآن مجید کے نزول کا جو دورانیہ ہے وہ تقریباً کتنا ہے, 22-23 سال, ٹھیک ہے جی, 22 سال سے زیادہ. 22 سال کے وقفے کے اندر اس دورانیہ کے اندر آپ نے کتنی دفعہ حجامت کروائی ہوگی, کتنی دفعہ بال کٹوائے ہوں گے, کبھی بڑے رکھ کے کٹوائے ہوں گے, کبھی چھوٹے کٹوا لیے ہوں گے. اور اگر صحابہ کرام ان کو گرنے نہیں دے رہے اور اپنے پاس سنبھال کے رکھ رہے ہیں, آپ اندازہ کریں کہ کتنی تعداد ہوگی جو جمع ہوئی ہوگی. اب وہ صرف تبرکن نہیں رکھتے تھے, روایات میں یہاں تک آیا کہ ایک ام المومنین رضی اللہ تعالی عنہا
कोई बीमार होता था उस हुक्म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल मुबारक के बाद, तो उनके पास बाल मुबारक मौजूद था, वो पानी के अंदर उसको डुबो के दे देती थी कि पी लो, ये दवा के तौर पे शिफा हो जाए। तो ये जो मुए मुबारक है, ये जुल्फ मुबारक है, इनकी यही खूबी है कि ये हुक्म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक का एक हिस्सा है, उसी में से निकले हैं। इसलिए हमारा मानना यह है, इस पर बहुत से लोग इख्तिलाफ करते हैं, हमें यह भी पता चला बहुत सी जगहों पे कि महाफिल जिक्र नात होती हैं और मुंह मुबारक बीच में रख दिया जाता है और बुलंद आवाज में हमद भी पढ़ी जा रही है, नात भी पढ़ी जा रही है, लंबी लंबी तान खींची जा रही है, और तिलावत कुरान पाक में भी कोई मिस्री अंदाज में तिलावत कर रहा है, कोई किसी अंदाज में तिलावत कर रहा है जिसमें आपको पता है कि बहुत ऊंची आवाज की जाती है। हमारा मानना यह है कि जो आदाब हुजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक की मौजूदगी में है, वही आदाब होने चाहिए आपके जिस्म से निकली हुई इन बालों के लिए। अगर बाल मुबारक है और महफिल में मौजूद है तो होना क्या चाहिए? कुरान से हमें पता चलता है, और इस पर फिर तफसीर में जाए तो बहुत सी रिवायात मौजूद हैं, अहदीस मुबारक मौजूद है जिनसे हमें पता चलता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में आवाज को बुलंद करने पर शदीद गम गुस्से का इजहार है वहां पर। और कुरान में यहां तक भी मफहूम अर्ज कर रहा हूं, अल्फाज हैं कि जो लोग पस्त आवाज में और आराम से और अदब के साथ गुफ्तगू करते हैं उनके लिए, वही तो मोमिन है, उन्हीं के लिए जो है वो सारे इनाम होते हैं, और जो बुलंद करते हैं कुरान ने कहा कि उनके सारे आमाल जाया हो जाने का खतरा, कहीं ऐसा ना हो कि उनके सारे आमाल जाया हो जाए। तो हमारा मानना यह है कि अगर मुए मुबारक मौजूद हो किसी महफिल में तो जरूरत इस बात की है कि आवाज को बुलंद ना किया जाए, वही अदब वही एहतराम बरकरार रखा जाए, मुसलसल दरूद शरीफ पढ़ा जाए, और अफजल तरीन दरूद शरीफ, इस पर भी बड़ी बहसें करते हैं लोग, अफजल तरीन दरूद शरीफ वही है जिसको अल्लाह ने नमाज का हिस्सा बनाया, वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जुबान मुबारक से अदा किया है। हमारे मशायख ने बुजुर्गों ने बहुत से दरूद लिखे हैं, ठीक है, उनकी अफादियत से और उनके मुकाम से और उनके रूहानी कुव्वत से इनकार नहीं है, लेकिन आप मुझे बताइए बड़े से बड़ा अल्लाह का वली हो उसकी जुबान से अदा किया हुआ जो उसने तरतीब दिया है दुरूद, उसकी फजीलत होगी या उसकी फजीलत होगी जो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जुबान मुबारक से पढ़ा और अल्लाह ने उसको नमाज का हिस्सा बना दिया। इसीलिए जो सही समझदार उलमा और आइम्मा हैं, उन्होंने जब कभी अगर मुख्तलिफ दुरूद इकट्ठे किए तो किताब के शुरू में दीबाचे में लिख दिया कि भाई ये जरूर पढ़ें, लेकिन कसरत किस चीज की करें? दुरूद शरीफ इब्राहिमी की जो नमाज में है, और अगर कसरत नहीं तो कम अज कम दिन का आगाज उससे करें और बीच में कोई और दुरूद पढ़ लें और फिर इख्तिताम उससे करें। अब हमारे यहां मामला यह है कि हम मुख्तलिफ दुरूद ढूंढते हैं, ये पढ़ लिया जाए तो ये होगा, ये पढ़ लिया जाए तो वो हो जाएगा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक रिवायत, एक सहाबी ने पूछा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप ये बताइए कि मैं तकरीबन एक चौथाई दुरूद पढ़ता हूं, क्या वो काफी है? मतलब फराइज और वाजिबात के अलावा, क्योंकि नमाज फर्ज है, वो तो पढ़नी पड़नी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ ठीक है, अगर पढ़ा दो तो बेहतर है। मैं मफहूम में बयान कर रहा हूं सारी रिवायत, ये मैं इसलिए अर्ज कर दूं कि रिवायात बयान करने के दो तरीके हैं, एक को हम कहते हैं कि बिलमानी और एक को हम कहते हैं बिल लफ्ज। तो मैं ये बिल लफ्ज नहीं बयान कर रहा, मैं बिल मानी बयान कर रहा हूं ताकि कोई ये ना कहे कि वहां तो ये लफ्ज नहीं था और ये लफ्ज था, तो साथ ही अर्ज कर दूं बेहतर है ताकि कोई गलत है भी ना रहे। तो आपने फरमाया कि ठीक है लेकिन मैं पढ़ा दूं तो बेहतर। साहबी फरमाने लगे रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, कहने लगे कि अच्छा चले अगर मैं आधा कर दूं तो कैसा रहेगा? जवाब आया कि ठीक है लेकिन मैं पढ़ा दूं तो बेहतर। अच्छा चले तीन चौथाई में कर देता हूं तो कैसा रहेगा? जवाब आया ठीक है लेकिन बढ़ा दो तो बेहतर। तो फिर साहबी कहने लगे कि बस फिर मैं हर वक्त सिर्फ दुरूद ही पढ़ू। सुभान अल्लाह। जवाब आया कि तुम्हारी आखिरत भी संवर जाएगी, तुम्हारी दुनिया के काम भी संवर जाएंगे। सुभान अल्लाह।
अगर ये बात हमें समझ में आ जाए तो हमें इधर उधर दर दर अपने माथे टेकने की जरूरत ना पड़े। इधर नहीं हुआ उधर चले गए, उधर नहीं हुआ उधर चले गए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें, आपको, अपनी उम्मत के हर फर्द को हल बता दिया है। हल क्या है? दरूद शरीफ। और भी बहुत से अज़कार हैं मुस्तनद अहदीस के अंदर मौजूद, उनका इस्तेमाल। तो ये समझना जरूरी है कि दरूद शरीफ को बतौर वजीफा इस्तेमाल किया जाए। और दरूद शरीफ फिर कौन सा? जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद है, जो जिसको अल्लाह ने नमाज का हिस्सा बना दिया है, जिसको हर मुसलमान दिन में 5 दफा हर नमाज के अंदर अदा करता है। अल्लाह ने उसको नमाज में रखा है तो वो अल्लाह का भी पसंदीदा दुरूद है, उसकी कसरत की जाए। उसके अलावा कोई दुरूद पढ़ना है ठीक है, अगर पढ़ना भी है तो भी कसरत जो की जाए वो उसी की जाए जो अल्लाह को पसंद है, जो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद है। इस सारी गुफ्तगू का मकसद क्या है? और हमने बहुत चुन के कुछ कुछ लोगों को दावत दी और बहुत से और दोस्त जो हमारे पास महाफिल में आते हैं उनमें से अगर किसी को तला मिली, उन्होंने रابطہ किया तो हमने उनसे माजरत कर ली। हमने सिर्फ उनको दावत दी है जिनके सिलसिले में रूहानी तौर पे दिल में हमारे जरा मजबूती आई कि हाँ इनको दावत देनी चाहिए। उसकी वजह यह है, और आज ये जो गुफ्तगू मुख्तसर से की है इसकी वजह यह है, तफसील महफिल की अर्ज कर दूं, हस्ब मामूल हमने आगाज किया एक मुख्तसर से बयान से, बयान के बाद हमेशा हम जिक्र करते हैं, आज भी करेंगे इंशाल्लाह, उसके बाद तिलावत कुरान पाक होगी इंशाल्लाह, उसके बाद अल्लाह के फजलो करम से अल्हम्दुलिल्लाह महफिल में एक मुए मुबारक और एक जुल्फ मुबारक लाया जाए। जिस वक्त उसको ले जाने के लिए लोग उठेंगे हम सब बाद तक खड़े हो जाएंगे, सिर्फ दुरूद शरीफ पढ़ेंगे और कुछ नहीं पढ़ेंगे, और बड़ी हल्की आवाज में पढ़ेंगे। दुरूद शरीफ इब्राहिमी पढ़े, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़े, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़े। जब उसको यहां पे लाके रख दिया जाएगा उसके बाद आपको इजाजत दी जाएगी कि हर शख्स एक एक करके यहां से आए, जगह बता दी जाएगी, वहां जाए, दीदार करे और दुरूद शरीफ पढ़ता हुआ उधर से वापस चला जाए। और हम अदब का ख्याल करते हुए कोशिश करेंगे कि उसकी तरफ हमारा पीछा ना हो। यही नहीं, सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन की सुन्नत पे अमल करते हुए मुंह मुबारक और जुल्फ मुबारक को गुस्ल देते हुए जो पानी हमने इकट्ठा किया, उस पानी को भी हमने कुछ हल्के सरक गुलाब और कुछ साफ पानी के साथ मिलाकर सब दोस्तों के लिए एहतमाम किया है कि जिस वक्त वो ज़ियारत के लिए तशरीफ लाएंगे तो साथ में उनको एक एक घूंट वो पानी भी पीने को दिया जाएगा इंशाअल्लाह। बाद अब तरीके से सब लोग आएंगे, दीदार करेंगे, पानी पिएंगे और फिर बाद अब तरीके से जाके वहां पर खड़े हो जाएंगे। हम सब खड़े रहेंगे जब तक तमाम लोग फारिग नहीं हो जाते, उसके बाद इनको वापस जहां से हम लाए हम उनको वापस अभी वापस ऊपर रख देंगे। अब सवाल ये है कि इतनी बड़ी सआदत के बाद हम बस फिर मनकबत पढ़ेंगे, शजरा पढ़ेंगे और सलाम पेश करेंगे और बस दुआ करेंगे? आज किसी किस्म का कोई कलाम नहीं इसके अलावा पढ़ा जाएगा। और उसके बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और आपकी पसंद के मुताबिक आप लोगों की तवाज़ो, आज खाने का कोई इंतज़ाम नहीं है, खजूर और दूध के साथ कीजिए।
खजूर में भी अल्हम्दुलिल्लाह अजवा का एहतमाम भी हुआ है अल्लाह के फजल से, जो कि मदीना मुनव्वरा की खास खजूर है, आप हम सब जानते हैं। और इसके अलावा एक और खजूर की किस्म है, उसका भी एहतमाम है, वो भी गालिबन वहीं से है, वो भी वहीं से है जी, वहीं वो भी वहीं से है, मदीना मुनव्वरा से उसका एहतमाम किया गया है। तो आप मदीना मुनव्वरा की खजूर खाएंगे, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल को मस किए वो पानी पियेंगे। और मेरे ख्याल में इससे ज्यादा अब मैं क्या कहूँ कि ये महफिल में क्या खास बात थी और क्यों इतनी राजदारी थी और क्यों हमने इतना सबको कहा कि आप किसी को लेकर नहीं आएंगे, किसी को बता कर नहीं है। अल्लाह ताला हमारी हाजिरी को कबूल फरमाए और बाल मुबारक की मुए मुबारक के पानी के पीने के जो जिस्मानी और रूहानी असरात हैं, अल्लाह ताला उन असरात से हमें फैज उठाने की तौफीक अता फरमाए। क्योंकि बात बड़ी सीधी सी है कि अगर मुए मुबारक के पानी के बाद भी मुझे सेहत हासिल नहीं होती तो या अल्लाह को मंजूर नहीं है या मेरा ईमान कमजोर है, और कोई बात हो नहीं सकती। कि जिनके मुए मुबारक के पानी से सहाबा की सेहतें ठीक हो जाती थी, अगर हमारी नहीं ठीक होती तो फिर यार अब को मंजूर नहीं है भी, और या और अगर मंजूर नहीं है तो उसके बदले अल्लाह तबारक व तआला हमें कोई ना कोई बहुत बेहतर चीज जरूर फरमा दे देंगे। ईमान हमारा मजबूत रहना चाहिए। हमने अल्लाह का करम हुआ कि ये तमाम करने की और अल्लाह ताला ने हमें तौफीक बख्शी, और आप सब हजरात, बहुत से और लोग जिन्हें बुलाया गया था वो नहीं पहुंच पाए, कितनी बड़ी सआदत है, जिसे अब अल्लाह ही बेहतर जानता है कि क्यों नहीं पहुंच पाए, उनके क्यों ये उनके उसमें नहीं थी। तो अल्लाह ताला हम सबको दरख्वास्त ये है कि खामोशी के साथ बड़ी हल्की आवाज में दुरूद शरीफ पढ़ते रहेंगे, अगर किसी की तबीयत में रिक्कत तारी हो जाए और आप रोना चाहें जरूर रोएं, लेकिन आवाज नहीं निकलनी चाहिए, आंसू जितने मर्जी बहाएं लेकिन आवाज नहीं निकलनी चाहिए। हम बड़ी हल्की आवाज में दुरूद शरीफ पढ़ते रहेंगे और हम ज़ियारत करेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह ताला हमें इस तरह के फ्यूज़ बरकात से अक्सर व बेशतर हमें तौफीक फरमाए और हम पे रहम फरमाए और हमें मौका दे। व सल्लल्लाहु अला खैर खल्क़िही सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिही व असहाबिही अजमईन बिरहमतिक या अरहमर।